अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं अदील जावेद और मेरे साथ अब्दुर्रहमान। हम आ गए हैं एक जन्नत जैसी वादियों में। आप इमेजिन नहीं कर सकते इतनी खूबसूरती, इतना प्यारा व्यू कि सोच है आपकी। मैंने कलाम देखा है, गर्मियों में कलाम देखा है, एक बार देखा है, कई बार देखा है, लेकिन जो सर्दियों में और स्नो फॉलिंग के बाद इसकी इंजॉयमेंट है, ये सोच है। ये इलाका है पेशीमाल वैली का और इंतहा खूबसूरत इलाका है। बुलंदो बाला चोटियाँ हैं, ऊंची ऊंची चोटियाँ हैं, सारी बर्फ़ से ढकी हुई सफ़ेद पोश चोटियाँ और रोड के इर्द गिर्द भी बर्फ़। यानी कि बंदे को ऐसे लगता है कि जैसा बंदा खुद बर्फ़ में जा रहा हो। और बहुत ही खूबसूरत व्यू है इसका। ये पेशीमाल वैली जो है ये मंक्याल से पीछे है, सिरात से आगे है, दरमियान में है और इंतहा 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 खूबसूरत इलाका है ये। अतरोड़ और गब्रियाल मैंने देखा है और इसकी जैसी तमाम जो वैलियाँ हैं, जैसे कमराट है रास्ते में, माउंटेड है, ओशू मटलतान है, लेकिन सबसे खूबसूरत इलाका जो मुझे महसूस हुआ है ये खूबसूरत इलाका है। कलाम में वैसे तो किसी भी जगह पे खाई का मंजर नहीं है, रोड के इर्द गिर्द इतनी गहराई नहीं आती है कि बंदे को कोई मसला हो, खूबसूरती हो, लेकिन ये इस वैली के इर्द गिर्द आपको एक तरफ पहाड़ और दूसरी तरफ गहरी खाई नज़र आएगी और दूर से आपको ऊंची ऊंची पहाड़ियाँ जो गर्मियों में तो ग्रीनरी होती है, लेकिन फ़िलहाल ये बिल्कुल स्नो में फंसी हुई हैं और वाइट कलर की हैं। रोड थोड़ी सी ख़राब हो जाती है, जहाँ पे बर्फ़ पड़ी रहती है, फिर वो वहाँ पे उसकी बर्फ़ की एक लेयर जम जाती है जो दिन को पिघलती है और रात को जब दोबारा जम जाती है तो वो शीशे की तरह हो जाती है, यानी कि उस पर टायर स्लिप होता है तो बड़ा मुश्किल हो जाता है उस पर। जैसे ये जगह जो रोड आप देख रहे हैं, यहाँ पे देखें रोड ये जो ख़राब हो चुकी है। बेसिकली ये क्या हुआ है, यहाँ पे बर्फ़ जो है वो जमी रही है, पानी खड़ा हो गया है। वो रात को टेम्परेचर क्योंकि बहुत लो हो जाता है तो ये दोबारा से बर्फ़ जो है फ्रीजिंग पॉइंट चली जाती है, लेकिन दिन को जब गाड़ियाँ गुजरती हैं तो उसको दोबारा से खोद देती हैं तो एक गाद सी बन जाती है जिस पर बाइक चलना नामुमकिन सा होता है। लेकिन हमने तो अपने बाइक पे लगाए हुए हैं टाई क्लैंप्स ताकि वो इसके अंदर चल जाएं, लेकिन फिर भी बहुत बुरा मतलब हो रहा है हमारे साथ कि स्लिप हो रही, बार बार बाइक रोक नहीं पा रही। लेकिन एक खूबसूरत पॉइंट है, महसूस ही नहीं हो रही थकावट, महसूस नहीं हो रही, ऐसे बाइक को चलाना महसूस नहीं हो रहा, परेशानी महसूस नहीं हो रही। क्यों? क्योंकि इस कदर ज़्यादा खूबसूरत पॉइंट है ये कि कोई हिसाब नहीं है। मैं सबको करूँगा जिसने भी कलाम आना हो वो लाजमी पेशीमाल वैली जाए, वो लाजमी इस वैली को देखे, लाजमी इस वैली को विज़िट करे। इंतहा खूबसूरत इलाका है, जिसने भी देखना हो ये फरवरी से लेके अगस्त तक जो भी जाएगा उसको ये इसी तरह बिल्कुल वाइट नज़र आएगा। और इसी तरह देखे दूर दूर तक जैसे कैसे व्यू हैं इसके, कैसे प्यारा व्यू, जैसे सीनरी होती है, जैसे हाथ से बनाया होता है, बल्कि हाथ से भी इसके तो कुदरत की कारीगरी नहीं बन सकती, इतना प्यारा व्यू है। मुझे तो बहुत मज़ा आया है, इसलिए मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर कर लें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बंदे रहें, हम आपको आगे इंशाल्लाह दिखाएंगे सारी वैलियाँ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।